तो ये है गोटे मिक्सर ग्राइंडर बिलियन कंपनी जोटा कि फ्लिपकार्ट ऑर्डर करी। तो यह मॉडल नंबर हूँ बिलियन MG101 500 पार्ट। यार प्राइस हूँ 1600 टंका। मैं आपको बिल देखी दूसरी। तो ये रहा तार बिल स्क्रीनशॉट। तो मैं फटाफट अनबॉक्सिंग कर दूची। तो ये रहा बॉक्स इनसाइड कंटेंट। तो ये जो हूँ घोरणी जाक जार ये हूँ स्मॉल जार छोटो जार। नेक्स्ट ये रहा मीडियम जार। ये सब तार घोरणी जाक। नेक्स्ट ये रहा बड़ जार सब। यह हूँ मिक्सर ग्राइंडर बिलियन कंपनी। तो मुझे बॉक्स टी साइड कर दूची। सब जिन साइड करी आम मेन कंटेंट जोटा हूँ मिक्सर ग्राइंडर। तो देखिए गल तो बहुत छोट अच्छे ग्राइंडर टी। तो मेरा जरीटा काट दूँ क्विक। तो ये रहा ग्राइंडर। मैं तले अच्छी मैंने प्लेन सरफेस पर लगे रबर दे था जो ग्राइंडर जो चालू हो तो भाइब्रेट थरनी जहाँफल तो जोटा बहुत भल कथा। तो बिल्ड क्वालिटी बहुत भल अच्छे। तो मेरा भी जो स्टार्ट करी देखुचे चलुची ना नहीं। व्हाइट टाक काढ़ी प्लग इन कर स्टार्ट कर स्टार्ट रू ग्राइंडिंग पूरा कले जना पड़ो कौन से पदार्थ ग्राइंडिंग कले जना पड़े केमी ग्राइंडिंग हो। नजर पका बॉक्स अन्य कंटेंट उपर जो यहाँ सब बड़ जार। तो ये ट्रांसपेरेंट कवर दिखाई यार जो घोटनटा जहाँ पर भितर कौन अच्छे जापर भितर कमी हो। तो ये दुटा रहा बड़ जार और छोट जार। तो क्वालिटी तो बहुत भल अच्छे यार जो बिल्ड क्वालिटी। ग्राइंडर भी मत बहुत भल लगे यार तले रिस्टार्ट दे था। तो ये ग्राइंडर 2 ईयर वारंटी आसी। कॉल कर बुझी कहले जदि 2 वर्ष भितर कौन भी खराब हो तो जो मेकानिक्स अच्छा घरे आसी ठीक कर जी जोटा बहुत बड़ा प्लस पॉइंट से मुझे ग्राइंडर टी किनली। तो आप कह 1600 टकर ग्राइंडर मत बहुत भल लगे। वीडियो देखते आपको बहुत बहुत धन्यवाद।